दोस्त, विकास ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। तो आज एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम बता रहे हैं पल्सर 150 का, जो कि ये गाड़ी तो हमने बहुत शौक से लिया था, लेकिन इस गाड़ी में एक ऐसा प्रॉब्लम है कि मतलब क्या बताएं, बहुत चीप प्रॉब्लम है। जब भी हम सुबह सुबह गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट करने में बहुत दिक्कत होता है, जबकि आपको दिखा रहे हैं कि बाइक किस प्रकार सेल्फ लेने के बाद नहीं लेता है सुबह सुबह सेल्फ, इसलिए हमको धक्का देकर गाड़ी को स्टार्ट करना पड़ता है। इसलिए इस बाइक का सबसे मेन प्रॉब्लम यही है, सेल्फ स्टार्टिंग प्रॉब्लम है। बाकी इस बाइक का ऑन कर लिए हैं। बाइक में एक यही प्रॉब्लम आता है, सुबह सुबह जब बाइक स्टार्ट करते हैं तो देखिए किस तरह आवाज़ कर रहा है, और यहाँ एक बैटरी के पास आवाज़ करता है। ये गाड़ी है पल्सर 150, बिना किक वाला ये बाइक है, और ये परेशानी बहुत आता है इस गाड़ी में। सबसे ज़्यादा परेशानी यही आता है कि सुबह सुबह स्टार्ट होने में बहुत दिक्कत होता है। देख रहे हैं ना किस तरह ये करेगा। अभी स्टार्ट नहीं होगा ये, अब इसको धक्कोल के स्टार्ट करना पड़ेगा, क्योंकि बिना धक्का दिए स्टार्ट नहीं होगा। ये पल्सर में अक्सर ये दिक्कत आता है, और इसको आज समय नहीं होने के बावजूद गाड़ी दिखवा नहीं पा रहे हैं।